जब्बार जगीरा के दरबार में सबका हार्दिक स्वागत है। बहुत तरसाया रे, आज मिली है सूरतिया देखवे को। कौन है रे सरदार? सरदार? ये सरदार जी तो यहाँ कोई भी नहीं है। दो मोने पंजाबी साहब हैं, कर्नल पुरी साहब, कर्नल पुरी साहब। अरे वो लीडर के बारे में पूछ रहा है। लीडर के बारे में? लीडर के? जब्बार कहो क्या कहना है? कहने कछु नहीं है महाराज।